Friends, welcome to this national program on implementation of NEP 2020 for university and college teachers. You are all welcome. About 6,400 teachers have registered in the first batch. We are taking this as a pilot program. The program starts today. This is the first day of the first batch. So this is the start of this national training program. We have with us our Honorable Vice Chancellor of IGNOU, Professor Nageswar Raoji. But before I invite him, I must also alert you that the program starts today. It will continue up to 14th for 6 days. You will get 3 days more up to 17th to complete the two tests, 30% and 70%. And those who successfully complete with 50% will get a completion certificate. So this is a digital certificate. After this program, we will also continue the next batch, and those who are hearing, who have registered, who could not join this program, would also eventually join in the next program that we will also, after completion of this program, we will start immediately. The Honorable Vice Chancellor IGNOU, Professor Nageswar Raoji, has been Vice Chancellor of Uttarakhand Open University, UP Rajshri Tandon Open University. He is in charge director of the prestigious Indian Institute of Advanced Studies, Simla. He's also director general in charge of Rashtriya Hindi Sanstan. With this, I must also note, before inviting our Honorable Vice Chancellor, I must also note that under his leadership, IGNOU has already started implementing the National Education Policy 2020 in various areas, including technology-enabled learning, pedagogy and curriculum, and varieties of areas that NEP has talked about. And some of these case studies will be later on putting up to you as small videos. You have 31 videos with you and 14 units, which are available in English and Hindi. We are starting today instead of day four. We are starting today the discussion forum. So you continue discussing. Already some of you have already started discussion forum, and our colleagues and resource persons, they'll be responding to you from time to time during this period. And the test, of course, will be open after the sixth day or on the sixth day, so that you continue next 4 days, 6, 7, 8, 9 days, 4 days to respond to the tests. Instead of, as we had mentioned, one teleconferencing for this program as specified, but we'll be having 6 teleconferencing programs, interactive teleconferencing programs every day, 3 to 4 p.m. This program is 3:30 to 4:30. With this, I invite our Honorable Vice Chancellor to kindly present his inaugural address, please. Aap sabhi ko namaskar. Rashtriya Shiksha Niti 2020, इसके बारे में हम सबको जानना है और इस सबको कैसे क्रियान्वित करना है इसको भी समझना है. और इस नीति में प्रमुख बातें जो 8-10 हैं उसको हम लोगों ने कई बार सुना है, कई बार उस पर परिचर्चा में भाग लिया है, लेकिन जब क्रियान्वयन की बात आती तो कहीं ना कहीं हम लोग रुक जाते हैं. विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने इस अभियान को आप तक पहुंचने का एक बहुत बड़ा प्रयास किया है. अगर आप इनके बिंदुओं को समझ लेंगे तो आसानी से क्रियान्वित कर सकते हैं. राष्ट्रीय शिक्षा नीति ये वो नीति है जिसके बारे में जितना पढ़ेंगे उतना ही शिक्षा की बेहतरी के लिए उपयोगी होगा. हम यहाँ पर उच्च शिक्षा के बारे में बातचीत करेंगे और हम लोगों की संख्या लगभग 15 लाख है. हम धीरे धीरे सब तक पहुँचेंगे, सबसे बात करेंगे और उद्देश्य यही है कि हम इसको बेहतर ढंग से क्रियान्वित कर सकें. मल्टी डिसिप्लिनरी है, ये होलिस्टिक है, वोकेशनल की बात करती है,
मातृभाषा में शिक्षण की बात करती है, एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट की बात करती है, ऑनलाइन एजुकेशन की बात करती है, डिजिटल एजुकेशन की बात करती है, एक्सेस की बात करती है, इक्विटी की बात करती है, क्वालिटी की बात करती है। हम इनमें से किसी भी बिंदु पर थोड़ा भी सोचेंगे तो उनके बेहतर समाधान निकल जाएंगे। डिजिटल एजुकेशन, जिसकी हम सबसे पहले चर्चा कर लें, आज हम आपसे बेहतर ढंग से इसलिए बात कर पा रहे हैं कि जो संपूर्ण कैपेसिटी बिल्डिंग की व्यवस्था है, इसमें समर्थ भारत सरकार का है, स्वयं जिसकी स्थापना 2016 में हुई थी, और स्वयं प्रभा चैनल्स 2017 में जो स्थापित हुए थे। चैनल के माध्यम से आप बातचीत कर सकते हैं और यहाँ पर चर्चा के लिए जो प्रश्न आए हैं उन प्रश्नों के जवाब भी प्राप्त कर सकते हैं। यह नीति बहुत ही स्पष्ट है। स्पष्ट होने के साथ साथ हम इसको अपने स्तर पर किस प्रकार से क्रियान्वित कर सकते हैं उस पर हम ज्यादा सोच सकते हैं। 2016 में स्वयं प्लेटफॉर्म की स्थापना हुई थी भारत सरकार के तहत ही। लगभग 3000 से ज्यादा कोर्सेज उसमें उपलब्ध है और उनमें पंजीकरण निःशुल्क है। केवल परीक्षा के लिए जो ऑब्जेक्टिव टाइप के होते हैं उसके लिए कुछ शुल्क नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जो अगेन शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत है, उसमें कुछ जमा करना पड़ता है। साल में दो बार परीक्षाएं होती हैं और जो सर्टिफिकेट है वो आपके क्रेडिट ट्रांसफर में उपयोगी होता है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति का मूल आधार ये कोर्सेज है, ये पाठ्यक्रम आधारित शिक्षा है, जिसमें पूरे प्रोग्राम की बात ना करके किसी एक कोर्स की बात हम करते हैं। और अगर इस कोर्स को अगर आप करना शुरू करेंगे तो आपके पाठ्यक्रम अपने आप मल्टीडिसिप्लिनरी भी हो जाएंगे, होलिस्टिक भी हो जाएंगे, मल्टीपल एंट्री और मल्टीपल एग्जिट की बात भी पूरी कर सकते हैं। हम लोगों ने जो अपनी शिक्षाएं आरंभ की थी पुराने जमाने में, अगर हमने कक्षा 12 में अगर पॉलिटिकल साइंस, सोशियोलॉजी और हिस्ट्री ले लिया तो जीवन में कभी साइंस नहीं पढ़ सकते रहे, कंप्यूटर साइंस नहीं पढ़ सकते रहे, कॉमर्स के विषय नहीं पढ़ सकते रहे। ऐसा क्यों? ज्ञान तो सब तक पहुंचना चाहिए और यही बात राष्ट्रीय शिक्षा नीति कहती है कि हम किसी एक कोर्स को, किसी दो कोर्सेस को जो हमारे मूल विषय से संबंधित नहीं है उससे हम जुड़ सकते हैं। इसीलिए अभी हाल ही में UGC ने दो डिग्रियों की भी व्यवस्था कर रखी है। हम साइंस के हैं तो हम आर्ट्स की डिग्री ले सकते हैं, हम आर्ट्स के हैं तो साइंस की डिग्री ले सकते हैं, कॉमर्स की डिग्री ले सकते हैं, BCA की डिग्री ले सकते हैं। ये जो बंधन थे पहले डिसिप्लिन्स के, उन बंधनों को खत्म करने का प्रयास किया गया है। उसे कई लाभ हैं, हम उस पर बाद में चर्चा करेंगे। लेकिन डिजिटल जो इंटरवेंशन है, ये जो स्वयं का, ये निःशुल्क आपको सुविधा देता है। 2,75,00,000 लोगों ने अब तक इसमें पंजीयन करा रखा है, जिसमें पाठ्य सामग्री उपलब्ध है, वीडियोस उपलब्ध हैं, डिस्कशन फोरम उपलब्ध है और परीक्षा भी होती है। 4-quadrant अप्रोच जिसको कहते हैं। हम केवल पहला काम ये करना शुरू कर दें अपने छात्रों से कि आप उन 3,000-3,500 जो पाठ्यक्रम हैं उन पाठ्यक्रमों में पंजीयन कराएं निःशुल्क, जो उनकी इच्छा हो। आप वहाँ रोकिए नहीं। साइंस का बच्चा अगर म्यूजिक में करना चाहता है, कंप्यूटर में करना चाहता है, हिंदी में करना चाहता है, उस वही एक पाठ्यक्रम ले ले, दो पाठ्यक्रम ले ले, तीन पाठ्यक्रम, जो भी लेना चाहे, अपने आप आपका मल्टी डिसिप्लिनरी फोकस हो जाएगा। आप अपने यहाँ अगर
इस व्यवस्था को कर सकते हैं तो करिए, नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं, केवल बच्चों को प्रेरित करिए, जो हम आसानी से कर सकते हैं, जो अपने हाथ में है और हमारे पास पोर्टल उपलब्ध है। उनको केवल स्वयंप्रभा चैनल के बारे में बताइए, 34 चैनल्स हैं। ये चैनल्स अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स के लिए है, पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स के लिए है, सर्टिफिकेट प्रोग्राम्स के लिए है, इंजीनियरिंग के लिए है, मैनेजमेंट के लिए है। देख ले जो चैनल उसको देखना हो, उसमें हर दिन फ्रेश जो सामग्री है, फ्रेश वीडियोस हैं, 4 घंटे के लिए प्रसारित होते हैं, 6 बार रिपीट होते हैं, यूट्यूब में भी उपलब्ध होते हैं। अपनी सुविधा से यह शिक्षा है, क्योंकि राष्ट्रीय शिक्षा नीति बार बार ये कहती है कि हमें GER को बढ़ाना है। GER अभी हमारा वर्तमान में 27% है और अगले 13 वर्षों में इसको 50% करना है। तो उसके लिए हम तकनीकी का प्रयोग करें। ऑनलाइन रेगुलेशंस हमारा 2018 में बन गया, 2020 में पुनः संशोधित ऑनलाइन रेगुलेशंस बन गए। हम ऑनलाइन पाठ्यक्रमों में भी ज्वाइन कर सकते हैं। आज देश में 60 से ज़्यादा संस्थान हैं जो ऑनलाइन पाठ्यक्रम उपलब्ध करा रहे हैं। IITs, IIMs ये तो उपलब्ध करा ही रही हैं। ब्लेंडेड लर्निंग के द्वारा हम इस बात को बेहतर ढंग से पहुंचा सकते हैं। तकनीकी से हम भागे नहीं, और तकनीकी में क्या है, क्या टीवी पे अगर हमें किसी चैनल पर किसी के वक्तव्य को सुनना है तो ये बेहतर शिक्षा होगी। अगर हम स्वयं कोर्सेस पढ़ रहे हैं ये भी बेहतर शिक्षा होगी। हम शिक्षा में दक्षता जोड़ने के लिए क्या कर सकते हैं, होलिस्टिक हम कोशिश करें, जो तकनीकी संस्थान हैं उनसे जुड़ें और अपने सैद्धांतिक ज्ञान को दक्षता के साथ जोड़ने का प्रयास करें। देश में 15,000 से ज़्यादा ITI और पॉलिटेक्निक हैं जो इस काम में आपकी मदद कर सकते हैं। जो स्किल मिनिस्ट्री है और जो एजुकेशन मिनिस्ट्री है, आज दोनों का मंत्रालय मिल गया है, दोनों मिल करके काम कर रहे हैं। और जब हम किसी भी ज्ञान की बात करते हैं, किसी भी डिग्री की बात करते हैं, किसी भी उपाधि की बात करते हैं, तो हमें ज्ञान के साथ साथ दक्षता को समाहित करना पड़ेगा, और इस दिशा में लगातार प्रयास शुरू हो गए हैं। हमारी जो अंडर ग्रेजुएट की डिग्री है, हम उसमें कोशिश कर रहे हैं कि अप्रेंटिसशिप आ जाए। सरकार इस दिशा में लगातार आपको संसाधन उपलब्ध करा रही है, हमें उसका उपयोग करना है। हमारे पाठ्यक्रम में अगर 18 पेपर आज की डेट में हैं, तो हम क्या 2 स्किल्स के पेपर जोड़ सकते हैं? बिल्कुल जोड़ सकते हैं, सॉफ्ट स्किल्स हो, टेक्निकल स्किल्स हो, जो आपको ठीक लगे। दूसरी भाषाओं के प्रश्न पत्र जोड़ सकते हैं? हाँ जोड़ सकते हैं। आपके पास उपलब्ध संसाधन नहीं है, कोई बात नहीं, आप दूसरों के जो संसाधन बने हुए हैं उनसे आप क्रेडिट ट्रांसफर ले लीजिए। स्वयं के कोर्सेज में अगर आपका कोई स्वयं का कोर्स है, या आप अपने विश्वविद्यालय में ही किसी अन्य पाठ्यक्रम को चला रहे हैं, उसके क्रेडिट को ट्रांसफर दूसरे संस्थान में लिया जा सकता है। इसका भी एक नियम बन चुका है, और ये सब नियम आज नहीं बने हैं, 2016, 2017, 2018, 2019, 20 में तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई है, उसके पहले ये सारी बातें हम तक पहुंचाने का प्रयास किया गया था। अब समय आ गया कि उनका उपयोग करें, जो हम शिक्षक आसानी से इसका बेहतर ढंग से उपयोग कर सकते हैं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति में ये कहा गया है कि हम सुविधा दें बच्चों को, फ्लेक्सिबल रहे, मल्टीपल एंट्री मल्टीपल एग्जिट, एक साल बाद उसको सर्टिफिकेट दे दें, 2 साल बाद डिप्लोमा दे दें, 3 साल बाद डिग्री दे दें। इसमें क्या दिक्कत है? इसमें किस प्रकार के वित्तीय सहयोग की आवश्यकता है? किस प्रकार से आपको सरकार के मदद की आवश्यकता है? हमारे जो वर्तमान पाठ्यक्रम है उसमें पहले वर्ष के पाठ्यक्रम के बाद अगर आप थोड़ा बहुत परिवर्तन करना चाहें समग्रता को लाने के लिए, तो आप कर सकते हैं, वो आपका ही पाठ्यक्रम है, और सर्टिफिकेट दे दें, 1 साल बाद, 2 साल बाद डिप्लोमा दे दें, 3 साल बाद। बहुत सा आसान काम है,
आप अपने अध्ययन बोर्ड, जो बोर्ड ऑफ स्टडीज कहलाती है या स्कूल बोर्ड है, एकेडमिक काउंसिल से पास करा लीजिए, तुरंत लागू हो जाएगा। इसमें कौन सी ऐसी तकनीकी बात है जिसमें हम चिंतन कर रहे हैं? और जब वो लौट के आता है 2 साल बाद 3 साल बाद, तो उसको आप दूसरे वर्ष में प्रवेश दे सकते हैं। उसने अगर सर्टिफिकेट पास किया तो दूसरे वर्ष में डिप्लोमा के लिए फिर आ सकता है। फिर 2 साल बाद आना चाहता है तो फिर आपने डिग्री दे दिया। ये फ्लेक्सिबिलिटी पहले नहीं थी। पहले अगर आपने पहले साल कर लिया, दूसरे साल कर लिया, तीसरे साल के 4 पेपर कर लिए, 1 पेपर छोड़ गया, सारा मेहनत बेकार हो गया, आपका भी राष्ट्र का भी, क्योंकि राष्ट्र आपकी शिक्षा में काफी धन व्यय करता है। और परिस्थितियां कई बार बच्चों के ऐसी रहती हैं कि सतत वो अध्ययन नहीं कर सकते। राष्ट्रीय शिक्षा नीति यही सुविधा तो प्रदान कर रही है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति आपको एकेडमी बैंक ऑफ क्रेडिट की व्यवस्था कर रही है। पुनः उसी बात को ले ले, आपने किसी पाठ्यक्रम में 18 कोर्सेस पढ़ रहे हैं, 17 पास कर लिए, 18वां नहीं पास हुए। परंपरागत शिक्षण व्यवस्था में आपके पास कोई मार्कशीट की कोई वैल्यू नहीं, क्योंकि आपके पास डिग्री मिलेगी ही नहीं। लेकिन अभी इन्होंने कहा है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति ने, नहीं, आपने जो प्रयास किया है वो आपके बैंक में जमा होगा। बैंक में पैसे जमा करने के लिए आपको कम से कम 50,000 जमा करना, ऐसा नहीं है, 5 रुपये भी जमा कर सकते हैं। यानी एक कोर्स भी जमा होगा, 2 कोर्स भी जमा होगा, 3 कोर्स भी जमा हो सकता है, 4 कोर्स भी जमा होगा। ये एक यूनिवर्सिटी से भी हो सकता है, दूसरी यूनिवर्सिटी से भी हो सकता है, स्वयं से भी हो सकता है। और जब इन सबको जोड़ लेंगे तो हम इसके आधार पर किसी को क्रेडिट को एनकैश करके डिग्री दे सकते हैं, डिप्लोमा दे सकते हैं, सर्टिफिकेट दे सकते हैं, एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट। और इसमें कुछ नहीं करना है, आपको रजिस्ट्रेशन कराना है। इसमें भी भारत सरकार ने ऑलरेडी समर्थ पोर्टल बना रखा है। अभी हाल ही में करीब 32 लाख बच्चों का रजिस्ट्रेशन 15 दिन में हो गया। जानकारी लोगों को नहीं है, उस जानकारी को हम लोग आगे बढ़ाना चाहते हैं कि आप लोग अपने बच्चों का रजिस्ट्रेशन, ये जैसे बैंक में अकाउंट खोलना है, एकेडमिक बैंक का अकाउंट समर्थ पोर्टल पे खुलेगा। और उस पोर्टल से आपने खोल दिया तो जो जो आप पास होते जाएंगे वो अपने आप आपके अकाउंट में क्रेडिट होता जाएगा। और जब आपको लगेगा कि हमारे 120 क्रेडिट हो गए, 140 क्रेडिट हो गए, तो आप उस क्रेडिट के आधार पर उसको आगे बढ़ा सकते हैं। मल्टीपल एंट्री मल्टीपल एग्जिट देश के लिए जरूरी है। 2 विषयों को पढ़ना बच्चे के एम्प्लॉयबिलिटी के लिए जरूरी है, स्किल को जोड़ना एम्प्लॉयबिलिटी के लिए जरूरी है। और सबसे बड़ी बात है, एक से अलग विषय को पढ़ना, वो ये है कि इनोवेशंस को बढ़ावा देता है, मस्तिष्क की शक्ति का विकास करता है। परंपरागत जो ज्ञान है हम लोग जो अभी तक प्राप्त करते आ रहे हैं, एक विषय में पढ़ते चले आ रहे हैं, तो तर्क शक्ति तो बढ़ जाती है लेकिन जो कल्पना शक्ति है उसका विकास नहीं हो पाता। और नवाचार के लिए हमें कल्पना शक्ति और तर्क शक्ति दोनों को जोड़ना पड़ेगा। हम मेक इन इंडिया की बात करते हैं, हम एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स की बात करते हैं, लेकिन ये स्किल्स कैसे बढ़ेंगे अगर हम अपने मस्तिष्क की शक्ति को बढ़ाएं। मस्तिष्क के दोनों ही जो शक्तियां हैं, कल्पना की हो तर्क के, दोनों को मिला के आगे बढ़ाएं, हमारा इनोवेशन सक्सेसफुल होगा। हम मेक इन इंडिया में बेहतर परिणाम देना शुरू करेंगे, डिजिटल इंडिया में बेहतर देना परिणाम शुरू करेंगे, हम एम्प्लॉयबल हो जाएंगे। अगर हम कुछ नई बात सिस्टम में दे सकते हैं तो सिस्टम तो हमको लेगा ही, हर संस्था आपको लेगी। आपके मस्तिष्क का वो हिस्सा जिसका आप प्रयोग नहीं कर रहे थे, अब आप प्रयोग कर सकते हैं। इसीलिए बार बार कहा जाता है, जब भी इनोवेशन की बात कही जाती है, कि आप बुक्स ऑफ जनरल इंटरेस्ट पढ़िए, दूसरे विषय को भी देखिए, अपने विषय के अलावा अन्य विषयों का भी अध्ययन करिए, ये सब संभव है। और उससे मस्तिष्क की शक्ति का विकास होगा और देश उन्नति के पथ पर अग्रसर होगा। ये इसके लिए कोई अलग से खर्च की आवश्यकता नहीं है, केवल बच्चों को बताना है।
जो शक्ति उनके पास है, कल्पना शक्ति भी उनके पास है और तर्क शक्ति भी उनके पास है, दोनों को बेहतर ढंग से और आगे बढ़ाना है। इसीलिए जब हम स्किल्स की बात करते हैं तो तकनीकी स्किल्स के साथ सॉफ्ट स्किल्स भी हैं, एनालिटिकल स्किल्स भी हैं, हम सब प्रकार की दक्षताओं को उसमें जोड़ेंगे। हमारी शिक्षा का उद्देश्य यह है कि ज्ञान के साथ साथ दक्षता, ज्ञान के साथ साथ मानवीय बोली और रोजगार परक शिक्षा भी हो, यूजेबल हो उसकी शिक्षा। हम वोकेशनल एजुकेशन की बात करते हैं राष्ट्रीय शिक्षा नीति में। वोकेशनल किस लिए? जिसलिए कि वोकेशन में हम आसानी से जुड़ सकें। और उसके लिए अगर मान लिया हमारे परंपरागत विषय प्योर लिटरेचर के हैं या प्योर सोशल साइंस के हैं, आप चाहते हैं कि उनको एम्प्लॉयबल बनाना, बहुत आसान सा तरीका है। आपने 18 पेपर में 9 पेपर आपके उसी विषय के रख लिए और बाकी आपने कहा जो एम्प्लॉयबल कोर्सेज उनको रख लीजिए, कंप्यूटर का एक रख लीजिए, जर्नलिज्म का एक रख लीजिए, मैनेजमेंट का एक रख लीजिए, सॉफ्टवेयर के साथ पेपर रख लीजिए, जो ठीक लगे। अपने आप वो जो दक्षताएं हैं उनकी बेहतर होंगी और बच्चा एम्प्लॉयबल होगा। हम बार बार उन चीजों को देखना चाहते हैं जो हमारी अपनी है, हमारी ज्ञान परंपरा, भारतीय धरोहर। राष्ट्रीय शिक्षा नीति इस बात पर भी जोर देती है, हमारे पास ज्ञान का अथाह भंडार था, हमारी संस्कृति बहुत समृद्ध थी, क्या हम उसमें और योगदान नहीं दे सकते? हम कर सकते हैं, हमारे पास वेद है, हमारे पास ज्योतिष विज्ञान है, हमारे पास जो वेद है वो कृषि कैसे बेहतर कर सकता है उसके बारे में बताता है। हमारे पूर्वजों ने ही गणित का ज्ञान पूरे विश्व को दिया था। हम अपनी ज्ञान की जो निधि है उसको खोजें और उसको दें अपनी नई पीढ़ी को, और हमें अपनी समृद्धता पता लगे। राष्ट्रीय शिक्षा नीति यही तो कह रही है, हमारी संस्कृति, हमारी भाषा, मातृभाषा में शिक्षा देने में क्या दिक्कत है आपको? आप कहेंगे साहब उसके लिए हमें अलग से टीचर चाहिए। नहीं, हमको जो भाषा आती वो बोल सकते हैं ना, हम कम से कम बच्चे को काउंसलिंग तो कर ही सकते हैं, परामर्श तो कर ही सकते हैं, और मातृभाषा में शिक्षा का तर्क क्या है? सामान्य सा तर्क है, हम कोई और भाषा 4 या 5 साल बाद सीखते हैं जब विद्यालय जाते हैं, मातृभाषा माँ के साथ सीख लेते हैं 3 या 4 साल जो अतिरिक्त उस भाषा को सीखने में आसानी से सीख लेते हैं, उससे हमारी भाषा नींव मजबूत हो जाती है। और उस भाषा में अगर कोई ज्ञान दे सकता है तो हमारे लिए बहुत लाभकारी है। हम कर सकते हैं, प्रयास करिए, सोचिए, निश्चित रूप से आ जाएगा। हम लोगों ने एक छोटा सा प्रयास किया था इसी स्वयं प्रभा चैनल के माध्यम से। हम लोगों ने क्या कहा था कि हमारे जो बीए के परंपरागत विषय हैं, सोशल साइंस के विषय हैं, इतिहास है, समाज विज्ञान है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, सोशियोलॉजी है, इनको हम मातृभाषा में पढ़ाएं। शुरुआत में हम भी समझ नहीं पाए कैसे करेंगे, फिर धीरे समझ में आने लगा, अरे इसको मातृभाषा में पढ़ाना है तो मातृभाषा के शिक्षक को बुला लेते हैं, क्योंकि वो अपनी मातृभाषा के साथ साथ दूसरों की मातृभाषा से आसानी से जुड़ जाएगा। हमने सोशियोलॉजी के पेपर्स तेलुगु, मलयालम, मराठी, पंजाबी, उड़िया, गुजराती, असमी, 12 भाषाओं में बात करना शुरू कर दिया और परिणाम बहुत अच्छे रहे। हम सब कर सकते हैं जहां जिसको अवसर मिले। इसके लिए सरकार से पूछने की कोई अलग से आवश्यकता नहीं, इसके अलग से ग्रांट की भी आवश्यकता नहीं। हमने तो वर्तमान जो सुविधाएं उपलब्ध हैं उन्हीं सुविधाओं का प्रयोग कर रहे हैं। हम जो आपसे बात कर रहे हैं ये चैनल भी सुविधा में सरकार ने दे रखा है आपके लिए, आप इसका प्रयोग करें। कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए आप अपने घर पे बैठ करके मटेरियल को देख सकते हैं, वीडियो को सुन सकते हैं,
डिस्कशन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, परीक्षा दे सकते हैं और परीक्षा का परिणाम भी उपलब्ध हो सकता है। आप देखिए कैपेसिटी बिल्डिंग का ये अनोखा प्रयास है। प्रयास होते रहे हैं लेकिन पहले कम संख्या में होते रहे। अच्छा, अब हमारे शिक्षक हों या हमारे छात्र हों, वो सारी की सारी बातों को तोते की तरह रटना नहीं चाहते, तोते की तरह पढ़ना भी नहीं चाहते, क्योंकि वे अपनी बुद्धि और विवेक का प्रयोग करते हैं। इसीलिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति में रटने की बात नहीं कही गई है, एनालिटिकल स्किल्स को डेवलप करना है, तथ्यों को समझ करके उस पर प्रश्न पूछने चाहिए, उसमें बातचीत करनी चाहिए। बौद्धिक विकास जरूरी है, रटने की क्षमता नहीं चाहिए। और यही बात राष्ट्रीय शिक्षा नीति कह रही है। इसीलिए हमारे जो प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन है उसमें भी कई परिवर्तन हुए हैं। और अभी हाल ही में आपने 2 माह पूर्व सुना होगा कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने 200 चैनल्स प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन के लिए उपलब्ध कराए। अभी तो हमारे पास 34 है, 200 चैनल प्राइमरी और सेकेंडरी के लिए, किसमें? मातृभाषा में, कक्षा 1 से कक्षा 12 तक के लिए। अभी जो हमारे पास वर्तमान व्यवस्था है कक्षा 1 से कक्षा 12 तक की, उसमें एक एक चैनल है। हमें लगा कि शायद घर में बैठ करके सुविधाजनक समय में, जब हम एनी टाइम लर्निंग, एनी वेयर लर्निंग की बात कर रहे हैं, तो हम इस प्रकार की तकनीक का प्रयोग न क्यों न करें। हम ज्यादा कोर्सेस पढ़ा सकते हैं, ज्यादा पाठ्यक्रम पढ़ा सकते हैं। इसीलिए परामर्श सत्रों की बात की जाती है। अभी जो आपके साथ हम लोग 36 घंटे का ये जो कैपेसिटी बिल्डिंग का वर्कशॉप है, इसमें हम लोग बातचीत शायद 2 या 3 घंटे ही करेंगे, लेकिन जो मटेरियल आपको दिया उसको पढ़ लेंगे। और मटेरियल इस तरह से बना हुआ है कि जिसको आप आसानी से समझ सकें, सेल्फ इंस्ट्रक्शनल मटेरियल। ये अधिगम सामग्री स्वयं समझने के लिए है। वीडियोज हैं उन बड़े विद्वानों के द्वारा जो इनके आधारभूत बातों से आपको जानकारी दिलाएंगे। राष्ट्रीय शिक्षा नीति कह रही है कि विदेशों में हम पहुंचे, विदेशों में पहुंच सकते हैं, हम प्रयास करें। और पिछले 2 वर्षों में अगर आप देखेंगे तो लगातार प्रयास चल रहे हैं। UGC ने इस संबंध में एक नया पोर्टल बना रखा है जिसमें जो विश्वविद्यालय, जो संस्थान विदेशों में शिक्षा को बढ़ावा देना चाहता है उससे जुड़े। हम प्रयास करते रहे, जिस क्षेत्र में कर सकते हैं उस क्षेत्र में करें, कहीं बंधने की आवश्यकता नहीं है। ज्ञान परंपरा में अगर आप मजबूत है वहां काम कर लीजिए। अगर किसी डिग्री को मल्टीपल एंट्री और एग्जिट में बदलना है वो बदल सकते हैं, दूसरे डिसिप्लिन के कोर्सेज को जोड़ना है वो जोड़ सकते हैं, मस्तिष्क की शक्ति को बढ़ाना है तो इनोवेशन क्षमता को बढ़ा सकते हैं। कहीं पर भी कोई भी अवरोध आपके लिए नहीं है। और जहां आवश्यकता पड़ी वहां आप तकनीकी का प्रयोग करिए, डिजिटल रिसोर्सेस का प्रयोग करिए। नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी हमारे पास है, लगभग 4 करोड़ की पुस्तकें हैं, 4 करोड़ पुस्तकें पड़ी हुई हैं जिसको हम आसानी से डिजिटली एक्सेस कर सकते हैं। विभिन्न विश्वविद्यालयों के ई कंटेंट हैं जो मोबाइल ऐप पर आपको उपलब्ध हो सकते हैं, हम उसको देखें। इग्नू का ही कंटेंट जो है मोबाइल ऐप पे उपलब्ध है, 15 से 16 लाख लोग मोबाइल ऐप से प्रयोग करते हैं। यानी आप अपने मोबाइल पर लोगों के लेक्चर भी सुन सकते हैं, कंटेंट को पढ़ सकते हैं। अभी जो परीक्षा की व्यवस्था भी इसमें दे रखी है ऑनलाइन, आसान सी व्यवस्था, ऑब्जेक्टिव टाइप। क्योंकि आपके देखिए परंपरागत जो शिक्षण व्यवस्थाएं हैं उसमें हम सब्जेक्टिव इम्तहान देते हैं और यहां पर ऑब्जेक्टिव टाइप इम्तहान है। दोनों में आपको पारंगत होना है, अदरवाइज क्या करते हैं हम लोग, परंपरागत शिक्षा के द्वारा
डिग्री प्राप्त करने के बाद हम पुनः कोचिंग इंस्टीट्यूट में जाते हैं और सीखने का प्रयास करते हैं कि हम ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों का कैसे उत्तर जवाब दें। शिक्षण व्यवस्था के साथ ये भी क्षमता बढ़ानी है हमें, इसीलिए बार बार राष्ट्रीय शिक्षा नीति कहते रटना नहीं है, हमको समझना है, हमारी जिज्ञासाओं को शांत करना है। ये जो संपूर्ण शिक्षण व्यवस्था है इसको हम इसके किसी भी बिंदु से जोड़ने का प्रयास करें। इंस्टीट्यूशनल डेवलपमेंट प्लान आपको बनाना है, बना लीजिए, परिवर्तनीय परिवर्तनशील होगा, डायनेमिक होगा। एनईपी सेल बनाना है, एनईपी सेल बना लीजिए। और जो मल्टीडिसिप्लिनरी फोकस के लिए है कि कोर्स आधारित, ये शब्द आपके दिमाग में हमेशा होना चाहिए, पाठ्यक्रम आधारित नहीं, कोर्स आधारित। 18 कोर्स पास नहीं कर पाया, 17 पास कर पाया, 16 पास कर पाया, उस मेहनत को भी हमें क्रेडिट देना है। और जब भी वो बाद में कभी आएगा, रेगुलेशंस बन चुके हैं, उसमें लगातार सुधार होते रहेंगे, लेकिन हमारे मस्तिष्क में ये बात आनी चाहिए। कोरोना के दौरान एडेक्स और कर्सरा जो पाश्चात्य देशों की संस्थानें थी वो भारत में आई थी केवल इसी बात को बताने के लिए, जबकि हमारे यहाँ 2017 से ही 16 से ही स्वयं कोर्सेज चल रहे थे। और बहुत से विश्वविद्यालय कोर्स आधारित, केवल एक कोर्स, कंप्यूटर का एक बेसिक कोर्स हमें पढ़ना है, हम पढ़ लेते हैं, हम रजिस्टर हो सकते हैं। क्या हम शिक्षक, छात्रों की बात छोड़े, हम शिक्षक एक बार स्वयं कोर्स में हम लोग खुद ही पंजीकृत हो जाएं, चूंकि निःशुल्क है, उसका फायदा उठाएं, क्योंकि वहां पर फोर क्वाड्रेंट अप्रोच, मतलब है कि मटेरियल उपलब्ध है, वीडियोज उपलब्ध है, डिस्कशन फोरम उपलब्ध है और परीक्षा। हम ज्ञान तो बढ़ाएं अपना, हम अपने आप को मल्टीडिसिप्लिनरी भी कर सकते हैं और बच्चों को प्रेरित कर सकते हैं। हमने जो संख्या बताई 2,75,00,000, छोटी मोटी संख्या नहीं है, बहुत बड़ी संख्या है। और हम लोग सब मिलकर के अपने छात्रों को अगर आप जोड़ना शुरू करेंगे तो ये संख्या, जो देश का रिसोर्सेज है ऑलरेडी उपलब्ध है हमारे पास, और 2017 से 16 से इसको बनाया गया है, लगातार इम्प्रूवमेंट भी हो रहे हैं। इंजीनियरिंग के कोर्सेज हैं, मैनेजमेंट के कोर्सेज हैं, टेक्नोलॉजी के कोर्सेज हैं, सारे कोर्सेज को इसमें एक साथ शामिल करके रखा गया है। साल में 2 बार एडमिशन्स होते हैं। जुड़िए, आगे बढ़िए, सोचिए, अब समय आ गया है हमें उसको क्रियान्वित करने का। हम जान गए हैं क्या करना है। अब तो UGC ने भी अधिकांश बिंदुओं पर अपने रेगुलेशंस दे रखे हैं, अपने गाइडलाइंस दे रखे हैं, हम उन गाइडलाइंस को देखें। आपके विश्वविद्यालय, आपके महाविद्यालय में जहां कहीं भी किसी को भी कोई बात लग रही हो, नहीं समझ रहे हों, खुद समझें, क्योंकि भाषा बहुत सरल है और इसको विदेश के कई संस्थान अपने यहाँ लागू करने का प्रयास कर रहे हैं, हम क्यों नहीं, अपने ज्ञान का, अपने तंत्र का हम स्वयं फायदा उठाएं। ये हमारी राष्ट्रीय शिक्षा नीति है, इसके परिणाम, सुखद परिणाम शीघ्र ही आएंगे। हम सब मिलकर के इस अभियान में एक साथ जुड़ें और किसी भी बिंदु पर जो आप कर सकें करें, और समझाने का भी प्रयास करें, लागू करें, दूसरे लोगों को बताएं, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। और सबके गाइडलाइंस अब आ चुके हैं UGC से, उनको देख लें, उनको परीक्षण कर लें, अब करने का समय आ गया है। अवेयरनेस का नहीं है, अब इम्प्लीमेंटेशन का समय है। आप सभी को हमारी बहुत बहुत शुभकामनाएं। दोस्तों, आपके सभी के तरफ से माननीय कुलपति जी का धन्यवाद देते हुए मैं मेरे साथी प्रोफेसर मधु परार जी को आमंत्रित करता हूं। जो आपके सवाल हैं उनमें से बहुत सारे सवाल होंगे, जो मुख्य सवाल होंगे उनको सामने रखें सर के सामने और सर इसके जवाब देंगे। थैंक यू सर फॉर गिविंग अस द ओवरऑल
पिक्चर ऑफ नेशनल एजुकेशन पॉलिसी. हमारे पास बहुत सारे प्रश्न हैं, 460 अभी तक संख्या दिख रही है यहाँ पे, पर कुछ प्रश्न हम जो हैं बहुत रेलिवेंट लोगों ने पूछा है, टीचर्स हमारों ने पूछा है. सो एक प्रश्न पहले मैं शुरू करूँगी. एक टीचर ने, अध्यापक ने पूछा है, इंस्टीट्यूशंस विच आर सिचुएटेड इन हिल एरियाज, दे फेस स्कैरसिटी ऑफ रिसोर्सेज, वो कैसे एग्जीक्यूट कर सकते हैं दिस पॉलिसी? बोले हम सर, इसीलिए हम लोग तकनीकी की बात कह रहे हैं, चैनल्स की बात हम इसलिए बार बार कह रहे हैं और ब्लेंडेड मोड की बात इसीलिए कह रहे हैं, क्योंकि रिसोर्सेज के लिए आज हमारे पास 40,000 महाविद्यालय हैं, 1,000 विश्वविद्यालय हैं, लगभग IITs भी लगभग हर क्षेत्र में खुल गई, हर प्रदेश में दो दो तीन तीन खुल गई, NITs खुल गई हैं, IIMs खुल गए हैं, और हमारा GER 27% है. हमें इसको 100% करना है. फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर से रीच होने में निश्चित रूप से दिक्कत आएगी और उसकी लागत भी बहुत होगी. हम क्या इस तकनीक का प्रयोग कर सकते हैं? TV चैनल्स का विस्तार हो रहा है और विस्तार होगा. आपको याद होगा आज से 20 साल पहले हमारे पास 2 या 4 चैनल ही होते थे, अब चैनल्स की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है. इवन शैक्षिक जगत के 34 चैनल थे, अभी भी हैं, इसको 68 कर रहे हैं उच्च शिक्षा वाले, और 200 हम प्राइमरी और सेकेंडरी में कर रहे हैं. घर में बैठ के शिक्षा, इस हेतु लगातार प्रयास चल रहा है. और जो आप एक्सेस की बात कर रहे हैं, हम मातृभाषा में जब आप बात करने लगेंगे तो दूरी उरी सब खत्म हो जाएगी. आपकी भाषा में आप तक उच्च शिक्षा को पहुंचाने का प्रयास किया जाएगा, यही राष्ट्रीय शिक्षा नीति कहती है. इसलिए मैंने कहा एक्सेस एक शब्द वहां पर भी है, और गुणवत्ता पर शिक्षा देनी है. बेस्ट पॉसिबल रिसोर्स पर्सन जो आपके क्षेत्र में जा नहीं पाएगा वो चैनल के द्वारा उपलब्ध होगा. आप चैनल के समय नहीं सुन पाए कोई बात नहीं, बाद में YouTube के द्वारा इसको सुन सकते हैं, और YouTube आपके मोबाइल पे भी उपलब्ध है. आप कहेंगे अभी एंड्रॉयड वाला नहीं है मोबाइल, धीरे धीरे वो भी हो जाएगा और उसकी लागत भी कम होती जाएगी. लेकिन हम लोगों को उस दिशा में जहाँ तक संभव हो प्रयास करना चाहिए. और इसमें TV तो लगभग खराब भी देख लेता है, TV नहीं तो रेडियो है, रेडियो के द्वारा भी लोग पहुँच रहे हैं, ऐसा नहीं है. रेडियो भी हम लोग प्रसारित कर रहे हैं, जो प्राइमरी शिक्षा है उसके जो अधिकांश बिंदु हैं वो रेडियो के द्वारा भी पहुँच रहे हैं. तो हम लोगों के जो संसाधन हैं उन संसाधनों का हम बेहतर ढंग से उपयोग करें. जी, एक प्रश्न है कि तकनीकी विकास के लिए आधारभूत सुविधाओं को किस प्रकार बढ़ाया जा सकता है? ये तो समयबद्ध है, धीरे धीरे ही बढ़ेगा. जैसे अभी मैंने बताया कि 34 चैनल्स थे, अब 68 हो रहे हैं, फिर 268 हो रहे हैं. मतलब आप सोचिए 268, अभी जुलाई या जनवरी से हमारे ख्याल से 200 चैनल भी ऑपरेट होना शुरू हो जाएंगे. तो जो तकनीकी सुविधाएं आज से 10 साल पहले थी अब उससे डबल तो हो ही गई है, ट्रिबल हो गई हैं. 2016 में जो तकनीकी सुविधाएं थी वो बढ़ रही हैं. अभी कोरोना के कारण भी हम लोग को दिक्कत आई, लेकिन हम लोगों ने अपने शिक्षण को जारी रखा और जो भी उपलब्ध सुविधाएं थे उससे हम लोग फेसबुक से बात करते थे, चैनल्स नहीं हो पाए थे कोई बात नहीं, जूम से बात करते थे. तो कोशिश करेंगे हम लोग कहाँ से कैसे, व्हाट्सएप से बहुत चीज़ें आजकल शेयर होने लगी हैं. हम ये नहीं कहते कि 100% इसी से होगा, ये पूरक रहेंगे. मुख्य तो हमारी शिक्षण व्यवस्था जैसे चल रही चलती रहे, और इसको हम पूरक जो अतिरिक्त ज्ञान है उसको प्राप्त करने के लिए जो वर्तमान संसाधन उपलब्ध है, मैं बार बार वर्तमान संसाधन 3,000 पाठ्यक्रम 2016 से उपलब्ध हैं स्वयं में, 34 चैनल, इसके दर्शकों की संख्या अगर आप देखेंगे तो इसमें से केवल 5 या 6 चैनल ही ज़्यादातर लोग देख पा रहे हैं, बहुत लोगों को मालूम ही नहीं है. विश्वविद्यालयों में कॉलेजों में जब पूछे जाते हैं, हम कई बार कई जगह पूछ चुके हैं, लोगों का मुझे मालूम नहीं स्वयं प्रभा के बारे में. अब स्वयं प्रभा के 34 चैनल सरकार ने उपलब्ध करा रखे हैं, हमें मालूम नहीं है. ज्ञान दर्शन के चैनल हैं, शैक्षिक चैनल हैं, DD के चैनल हैं, शैक्षिक चैनल हैं. हम बहुत से ऐसे चैनल हैं जिसका प्रयोग कर सकते हैं, और ये लगातार इसकी गति से बढ़ते रहेंगे. धीरे धीरे जैसे जैसे प्रक्रिया आगे बढ़ती जाएगी वैसे वैसे बढ़ते जाएंगे, और विषय भी बढ़ते जाएंगे, विषयों को जोड़ने की प्रक्रिया भी बढ़ती जाएगी. जी सर, एक प्रश्न है, हाउ डज द इंडियन नॉलेज सिस्टम कॉन्ट्रीब्यूट टू नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020? हमने इसका जिक्र भी अपने वक्तव्य में किया था. हमारे पास जो वेद है या जो ज्योतिष है,
या जो कालगणना है, ये सब ऐसे विषय हैं जिसमें हमारी महारत हासिल था और धीरे धीरे समय ने हमको पीछे छोड़ दिया और हम भूलते चले गए। आज आवश्यकता क्या है? आप देखिए, कोई भी पंचांग के जो सैद्धांतिक जो ज्योतिष है, फलित की बात हम ज़्यादा एम्फेसाइज नहीं कर रहे हैं, फलित पे लोग बहुत जाते हैं, लेकिन फिर भी सैद्धांतिक जो ज्योतिष है और जो नक्षत्र की बातें हैं, एस्ट्रोनॉमी है, ये सब हमारी ज्ञान भारतीय ज्ञान परंपरा से ही तो निकली हुई है और इस पर हम लोग लगातार बात करते रहते हैं। आप देखिए और प्राचीन ग्रंथों से कितनी कितनी बातें निकल रही, अब तो लगातार इस पर काम होने लगा, हमारी भाषाओं पर काम होने लगा है। भारतीय भाषाएँ बहुत समृद्ध थी जो हमारी ज्ञान परंपरा को आगे बढ़ा रही थी, आज उनको हम ढूंढ रहे हैं, पता लगा रहे हैं और उसको जैसे हम जीवित करेंगे उसके बेहतर परिणाम मिलेंगे। और शायद हम कई बार जो पाश्चात्य शिक्षण व्यवस्था है जिसके कई प्रश्नों का उत्तर ढूंढना चाहते हैं, हमारे जो भारतीय शिक्षण व्यवस्था है, जो भारतीय ज्ञान भंडार है, वो हमें बहुत से प्रश्नों का उत्तर दे देता है। हम देखें, समझें और उसको हम आगे बढ़ाएं और बढ़ा सकते हैं। इसीलिए आप देखिए, कई नए विषयों में नेट शुरू हो गया है, कई भारतीय भाषाओं में नेट शुरू हो गया है। पहले भारतीय भाषाओं में कोई नेट होता ही नहीं था, केवल अंग्रेजी में नेट होता, फिर हिंदी होना शुरू किया, अब कई भारतीय भाषाओं में नेट हो गया है। अभी मुझे पता लगा कि सिंधी में भी नेट है, तो तेलुगु में भी नेट है, तमिल में भी नेट है, तो कई भारतीय भाषाएं जिसमें हम उच्च स्तरीय शिक्षा बढ़ाना चाहते हैं। तो अगर हम इसमें भारतीय ज्ञान परंपरा को जोड़ें, हमारे पास जो उपलब्ध है ज्ञान, उसी को तो पढ़ना है, उसी को समझना है, उसी को प्रस्तुत करना है। अगर वो प्रस्तुतीकरण का तरीका भी हम लोग बेहतर करेंगे, और अधिकांश शोध संस्थाएं इस दिशा में लगी हुई हैं और बेहतर परिणाम दे भी रही हैं और आगे और भी बेहतर परिणाम देंगी। सर, बहुत सारे प्रश्न हैं राष्ट्रीय क्रेडिट बैंक पे, तो मैं पढ़ देती हूँ ये वाला कि क्या राष्ट्रीय क्रेडिट बैंक में काम करना शुरू कर दिया है और क्या अलग अलग संस्थाओं में आपस में तालमेल बनाने की दिशा में पहल शुरू हो चुकी है। सो क्रेडिट बैंक से रिलेटेड से संबंधित बहुत प्रश्न है, उसके बारे में अगर हमने अभी बताया था, एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट के लिए एक रेगुलेशंस बने हुए हैं और उन रेगुलेशंस के तहत अभी पहली बार मई में ही UGC ने एक सर्कुलर जारी किया था और सभी संस्थानों को लिखा हुआ था कि आप अपने बच्चों को रजिस्ट्रेशन करा लें। तो प्रायः वही कहा ना कि जागरूकता नहीं होने के कारण बहुत से लोग इसका जवाब नहीं दे पाते, और उसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है, पहले तो ये जो क्रेडिट बैंक के नियम बने थे केवल एक ग्रेड वाली संस्थानों के लिए थे, अब बाद में सबके लिए हो गए हैं। तो अभी हमने ये बात यहाँ जिक्र भी किया था कि 32 लाख लोग ने केवल 15 दिन के अंतर्गत अपना रजिस्ट्रेशन करा लिया था। ये बैंक अकाउंट खोलने की प्रक्रिया है, तो ये बैंक अकाउंट खोलिए एकेडमिक बैंक, उसमें जो जो आप पढ़ते जाएंगे अपने आप, जैसे अब जो 32 लाख लोगों ने अपना अकाउंट खोल रखा है, ये जिन जिन विषयों को पास करते जाएंगे उनके अकाउंट में अपने आप क्रिएट होता जाएगा। तो ये जो पैसा, ये पैसे की तरह ही है कि आपने डिग्री पास किया, वो ऑटोमेटिक वहाँ ट्रांसफर हो जाएगा। इसीलिए रजिस्ट्रेशन जरूरी है पहला स्टेप, और अधिकांश संस्थाएँ इस दिशा में आगे बढ़ रही हैं और आप भी इसमें थोड़ा सा मदद करिए, जागरूक होइए और अपनी संस्था को बताइए कि अपनी संस्था में एकेडमी बैंक ऑफ क्रेडिट का पंजीयन कराना शुरू करें, और पंजीयन कराएंगे तभी क्रेडिट ट्रांसफर की बात आएगी। आप दूसरी संस्थाओं को भी ले, चूंकि रिकॉर्ड आपका सेंट्रलाइज स्तर पर बना हुआ है और इस सेंट्रलाइज डाटाबेस के आधार पर पूरे देश में कहीं पर भी आपके इस क्रेडिट का ट्रांसफर हो सकता है, स्वयं में भी क्रेडिट का ट्रांसफर हो सकता है। इसीलिए मैंने बताया था कि 2 या 3 साल पहले क्रेडिट ट्रांसफर के बारे में रेगुलेशंस बने थे और क्रेडिट ट्रांसफर्स कैसे होंगे इसके बारे में बताया गया था। हर संस्थान ने अपने एकेडमिक काउंसिल से क्रेडिट ट्रांसफर के बारे में नियम बना रखे हैं, आपने भी बना रखे होंगे, अगर बना भी रखे हैं लेकिन परिपालन नहीं हो रहा है तो परिपालन कराइए, स्वयं के कोर्सेज को क्रेडिट ट्रांसफर कराइए, ये जो दूसरी संस्थान से जो बच्चे पढ़ के आ रहे हैं उनके क्रेडिट को ट्रांसफर, जैसे इक्वलेंस कमेटी आप लोग क्या रहती थी, वही इक्वलेंस कमेटी की तरह क्रेडिट ट्रांसफर उसके द्वारा क्लियर करके अपने यहाँ ट्रांसफर कर सकते हैं। तो ये आपके बैंक में 5 रुपये 10 रुपये यानी 1 कोर्स 2 कोर्स 3 कोर्स जो भी आप पढ़ेंगे, स्वयं से पढ़ेंगे तो, विश्वविद्यालय से पढ़ेंगे तो, वो सारे के सारे आपके बैंक अकाउंट में जमा होंगे, उसके अकाउंट खोलने की प्रक्रिया ऑलरेडी शुरू हो गई है। सर, बहुत प्रश्न मल्टीपल एंट्री एंड एग्जिट पर भी हैं। एक प्रश्न मैं पढ़ देती हूँ, हाउ मल्टीपल एंट्री एंड एग्जिट विल बेनिफिट ए स्टूडेंट इन गेटिंग ए डिग्री।
अभी इसका जिक्र भी मैंने किया था, सामान्यतया बच्चों से अपेक्षा की जाती है कि वो 6 साल के अंदर अपनी डिग्री पूरी कर ले अंडर ग्रेजुएट का, या 5 साल का है जो UGC के नियम है। आदमी ने 1 साल पढ़ लिया, 2 साल पढ़ लिया, उसके बाद किसी कारण से 3रा साल नहीं पढ़ पाया और 5 साल निकल गए, तो उसके 2 साल की मेहनत खत्म हो गई। कई बार क्या होता है, बच्चों को 1 साल बाद कोई नौकरी मिल जाती है, या पारिवारिक स्थिति ऐसी नहीं रहती कि वो दूसरे साल तुरंत वो ज्वाइन कर सके। परंपरागत शिक्षण व्यवस्था में क्या है, उसका नाम काट देंगे, उसको आगे बढ़ाएंगे नहीं, उससे राष्ट्र का भी नुकसान हो रहा है और उस बच्चे का भी नुकसान हो रहा है। अब इन्होंने क्या कर रखा है कि 1 साल बाद ठीक है आप चले जाओ, कोई बात नहीं, आपको हम एक सर्टिफिकेट दे दे रहे हैं, इस सर्टिफिकेट का अन्य स्थानों पर प्रयोग कर सकते हो, 2 साल कर लिया तो डिप्लोमा ले लो, और जो बाकी बचा हुआ है आप उसके बाद भी आप वापस आकर के कर सकते हो, जो बचा हुआ आपका क्रेडिट का पीरियड है उस पीरियड को उस समय से काउंट होगा, यानी 4 साल बाद 5 साल बाद जब हम लौट के आएंगे तो हमें पुनः प्रवेश मिल जाएगा और हमारे पुराने क्रेडिट का भी हिसाब किताब रखा रहेगा। ये जो मल्टीपल एंट्री और एग्जिट, एंट्री हम क्या करें, फर्स्ट ईयर के बाद एग्जिट दे दिया, फिर हम करें नहीं सेकेंड ईयर के बाद एंट्री ले सकते हो, थर्ड ईयर के बाद भी एंट्री ले सकते हो, फर्स्ट सेकेंड ईयर के बाद भी एग्जिट है। इस तरह से पीजी में भी पहले साल पास के लिए कई लोग नौकरियां लग जाती हैं, फिर वो कहते हैं सेकेंड ईयर क्या करें, छूट जाता है। तो यहाँ पर नहीं कह रहे हैं कि नहीं आप है ना छूट, परेशान मत होइए, 2 साल 3 साल बाद वापस आइए, उसको पूरा कर लीजिए, इस बीच में आप एक सर्टिफिकेट हमसे ले जाइए। तो ये सर्टिफिकेट निर्णय करने का काम तो हमारी एकेडमिक काउंसिल का है, हमारे बोर्ड ऑफ स्टडीज का है, तो हम अपने स्तर पर इस निर्णय को लागू कर सकते, इसमें कहीं पर किसी के सहयोग की आवश्यकता नहीं है। तो ये तो मल्टीपल एंट्री और एग्जिट के संबंध में है और इससे बच्चों को भी फायदा होगा, और जो शिक्षा में जो इनकम्प्लीट शिक्षा करके छोड़ रहे हैं वो इनकम्प्लीट शिक्षा नहीं रहेगी, वो कम्प्लीट उनकी शिक्षा हो जाएगी, और हमारा जो उच्च शिक्षा पर विनियोग है या हमारे बच्चों का जो समय इसमें लगा हुआ है वो समय का भी सदुपयोग होगा, राष्ट्र के हित में यही बेहतर होगा। बहुत प्रश्न है मल्टी डिसिप्लिनरी के ऊपर, तो एक प्रश्न है हाउ कैन वी प्रमोट दिस। हमने अभी बताया था कि 2 डिग्रियां देने की बात है, हम एमए हिस्ट्री भी करना चाहते हैं और एमए हिंदी भी करना चाहते हैं, प्रमोट हो गया, 2 डिग्री का भी UGC रेगुलेशन दे दिया है, हम उसमें आ जाएं। हम MBA करना चाहते हैं और साथ में BCA करना चाहते हैं, तो 2 डिफरेंट डिसिप्लिन से पहले नहीं कर सकते रहे, हम प्रमोट कर रहे हैं। एक तो ये पूरे पूरे डिग्री की बात हो गई, कोर्सेज की बात के लिए मैंने कहा कि स्वयं प्लेटफॉर्म में कोई भी कोर्स आप ले लीजिए, आप अगर हिंदी के स्टूडेंट हैं तो आप इंजीनियरिंग का कोर्स ले सकते हैं, आप मैनेजमेंट का कोर्स ले सकते हैं, 1 कोर्स 2 कोर्स जो आप, और फिजिक्स का ले लीजिए उसको पढ़ लीजिए, तो आपके पास ये संसाधन पहले से उपलब्ध है, केवल आपको उसका उपयोग करना है। आपके पास अब माध्यम भी 3 हो गए हैं, पहले कन्वेंशनल, ODL और ऑनलाइन। पहले क्या था, हमारे पास सिर्फ कन्वेंशनल माध्यम ही रहता था, और ODL के रेगुलेशंस 2017 में पहली बार बने, ऑनलाइन के रेगुलेशंस 2018 में पहली बार बने, और इन दोनों का संयुक्त रेगुलेशन 2020 में बना, यानी अब नियम है। और अभी शायद 3 या 4 दिन पहले ही UGC ने एक नोटिफिकेशन निकाला है जिसमें कहा गया है कि परंपरागत जो डिग्रियां हैं और ODL और ऑनलाइन की जो डिग्रियां हैं दोनों समतुल्य मानी जाएंगे, यानी आपको ये घबराने की आवश्यकता ही नहीं है कि वो जो डिग्री जो ODL या ऑनलाइन में जा रही है वो समतुल्य नहीं है, उसकी भी समतुल्यता इससे नापी जा सकती है। प्रश्न वोकेशनल एजुकेशन पे भी बहुत है, स्किल डेवलपमेंट पे भी, तो एक प्रश्न है वोकेशनल एजुकेशन स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज जो अवेलेबल नहीं है उनको कैसे अवेलेबल किया जा सकता है, खास तौर पे रिमोट एरियाज में। हमने यही बताया अभी, शायद उसका भी जिक्र मैंने थोड़ा सा किया था, 15,000 हमारे पॉलिटेक्निक्स हैं और ITIs हैं जो अभी उनके स्किल्स की दक्षता का बेहतर उपयोग नहीं हो पा रहा है। हम उच्च शिक्षा के संस्थान उनसे जुड़े, हमने भी इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय ने भी 1,000 शिक्षण संस्थानों से, पॉलिटेक्निक से और ITI से जुड़ने का प्रयास किया और हमें बेहतर परिणाम मिलने लगे। हमें जहाँ कहीं भी किस, अच्छा 1,000 मतलब वैरायटी है उनमें, एक ही तरह का स्किल नहीं है, वैरायटी ऑफ स्किल्स हैं, टेक्निकल स्किल्स भी हैं, सॉफ्ट स्किल्स तो हम अपने यहाँ बना सकते हैं लेकिन टेक्निकल स्किल्स के लिए हमें इनके पास जाना पड़ेगा। तो जो भी स्किल्स इनके पास उपलब्ध हैं उन स्किल्स को हम अपने यहाँ देखें, और उनके बच्चों को अगर हम ले रहे हैं डायरेक्ट एडमिशन में अपने यहाँ तो निश्चित रूप से वो एम्प्लॉयबल अपने आप ही हो जाएंगे। तो दक्षता को कहीं ना कहीं हमें ज्ञान के साथ जोड़ना पड़ेगा। अभी तक हम क्या कर सोचते हैं कि उच्च शिक्षा सिर्फ ज्ञान देगी,
जबकि शिक्षा का मतलब है ज्ञान, दक्षता और मानवीय मूल्य, तीनों को समाहित करना है, तीनों को एक करना है। जब तक हम तीनों को एक करने की बात नहीं सोचेंगे तब तक संपूर्ण शिक्षा नहीं होगी, होलिस्टिक एजुकेशन नहीं कहलाएगा, टोटल एजुकेशन नहीं कहलाएगा। और हमें जो भी शिक्षा देनी है पूर्ण शिक्षा देनी है, संपूर्ण शिक्षा देनी है। इसलिए हमें हमेशा इस दिशा में सोचना पड़ेगा। और वोकेशंस के लिए आपका NSQC बना हुआ है और NSDC नेशनल स्मॉल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन वो भी एक बना हुआ है। ये सारी संस्थाएं इसमें पूर्णतया इस कार्य में लगी हुई हैं और प्रधानमंत्री के भी जो कौशल केंद्र हैं वो भी इस दिशा में काफ़ी मदद कर रहे हैं। इनकी संख्या बहुत है, हमें केवल उन तक पहुंचना है। हम अपने आप को आइलैंड्स के रूप में न वर्क करें और उपलब्ध संसाधनों का बेहतर प्रयोग करें। अप्रेंटिसशिप स्कीम के बारे में काफ़ी सर्कुलर्स निकले हुए हैं, अप्रेंटिसशिप को भी उनके द्वारा जुड़ सकते हैं। संस्थानें कई आगे बढ़ के आ गई हैं जो इंडस्ट्री की हैं, जो ट्रेड की हैं, वो आपको अप्रेंटिसशिप देना चाहेंगे, उससे आपको दक्षता मिलेगी। और लगातार इस दिशा में प्रयास चल रहा है। AICT ने एक बहुत बड़ा बैंक इसके बारे में खोल रखा है, काफ़ी संस्थान उससे जुड़े हुए हैं, आप उनसे भी शामिल होकर के दक्षता के और अप्रेंटिसशिप के जो अवसर हैं उनको अपने बच्चों को दिला सकते हैं। प्रश्न टेक्नोलॉजी से रिलेटेड भी बहुत है, पर एक प्रश्न पढ़ते हैं। व्हाट आर द प्रोविजंस इन द पॉलिसी टू मेक द स्टूडेंट्स मोर टेक्नोलॉजी फ्रेंडली फॉर इट्स एग्जीक्यूशन? हम तो एक सिंपल सा यही बता रहे हैं कि अगर आप स्वयं में जुड़ जाएं, निःशुल्क है शिक्षा, चैनल्स देखना शुरू कर दें, ये जो एजुकेशनल चैनल्स हैं आपके विषय से हट करके आप चैनल्स देखेंगे, इसमें तो कोई परेशानी है नहीं। भाई TV चैनल हम देख रहे हैं, शैक्षिक चैनल देख रहे हैं, इवन जो हम लोग इंजीनियरिंग के प्रिपरेशन के लिए बच्चों को भेजते हैं बाहर, उसके भी चैनल 4 उपलब्ध हैं यहाँ पर, जिसमें IIT के प्रोफेसर जुड़े हुए हैं। यानी चैनल्स का प्रयोग आप आसानी से कर सकते हैं जिसमें बेहतर ढंग से चीज़ों को प्रस्तुत किया जाता है। कोर्स आधारित शिक्षण है, स्वयं प्लेटफॉर्म आपके पास उपलब्ध है। हम मोबाइल का उपयोग कर सकते हैं जिसमें आपके मोबाइल में, क्योंकि ये तो हमने कहा जिनके पास एंड्रॉयड है, जिनके पास एंड्रॉयड नहीं तो कम से कम ये चैनल का तो प्रयोग कर सकते हैं। और ये धीरे धीरे इसका एक्सपेंशन भी होगा, अभी DISH TV में है, बाकी JTV में भी आ जाएगा, दूरदर्शन के भी 2-3 चैनल, एजुकेशनल चैनल्स। हम शैक्षिक, अभी देखिए इकोनॉमिक टाइम्स इत्यादि के जो चैनल्स हैं इकोनॉमिक दृष्टि से तो बताते ही रहते हैं, लेकिन हम धीरे धीरे कहते हैं बेसिक जो डिसिप्लिन हैं उनका प्रयोग। जैसे अभी हमने बताया था कि हम लोग जो अंडर ग्रेजुएट का पाठ्यक्रम है उसको हम विभिन्न भाषाओं में चैनल के माध्यम से लोगों को बता रहे हैं। आप उस समय उपलब्ध नहीं, कोई बात नहीं, बाद में उपलब्ध हो जाएगा। बाद में भी उपलब्ध नहीं, कोई बात नहीं, हम YouTube के द्वारा आप तक पहुंचेंगे। परंपरागत ज्ञान में क्या है, अगर आप शिक्षक के साथ क्लास में रहे तो ठीक है, नहीं रहे तो मिस हो गया, मेन पॉइंट्स ही रह जाएंगे। आपको बाद में रेफर करना होगा तो रेफर नहीं पूछेंगे। यहाँ तो YouTube में सारी की सारी जानकारी आपके पास उपलब्ध है, पुनः आप पढ़ सकते हैं, पुनः आप देख सकते हैं, 2 बार 3 बार 4 बार पढ़ सकते हैं। तो तकनीकी आपके पास इतनी आसान उपलब्ध है और ये वीडियोस आप अपने मोबाइल पर भी डाउनलोड कर सकते हैं। आपके पास एक ऐसा तंत्र है जो आसानी से आपको डिजिटल शिक्षा की ओर जोड़ रहा है। और नहीं तो आप डायरेक्ट चैनल से देखिए, जूम इत्यादि जो बहुत से, फेसबुक है, फेसबुक से बहुत से लोग जुड़े हुए हैं। तो तकनीकी में धीरे धीरे लोग जुड़ते हैं, ट्विटर में बहुत से लोग जुड़ गए हैं, लगातार फॉलोअर्स की संख्या बढ़ती है। पिछले 5 सालों में अगर आप देखेंगे, ट्विटर हो, फेसबुक हो, या तकनीकी ज्ञान से जुड़ने की बात हो, अधिकांश लोग जुड़ते चले आ रहे हैं। कोविड ने कुछ लोग हम लोग को फोर्स किया, परिस्थितियों ने फोर्स किया, अदरवाइज हम लोग अपने आप भी थोड़ा थोड़ा प्रयास जो कर रहे थे, अब वो प्रयास ज्यादा तेज गति से हो रहा है। एक प्रश्न है, हाउ वी हैव टू रीच इंक्लूसिव एजुकेशन इन NEP? देखिए, हम एक्सेस इक्विटी दोनों की बात करते हैं। हम कोशिश करते हैं कि समाज के सभी वर्गों तक हम अपनी शिक्षा पहुंचाएं, इसीलिए कई बार हम लोग अफोर्डेबल एजुकेशन की भी बात करते हैं, बहुत महंगी शिक्षा नहीं। इसीलिए जितनी भी ओपन यूनिवर्सिटीज़ हैं, ऑनलाइन एजुकेशन है, ऑनलाइन एजुकेशन को हम लोग इसलिए बढ़ा रहे हैं कि अफोर्डेबल हो सके, महंगी ना हो, क्योंकि अगर अफोर्डेबल नहीं होगा तो इंक्लूसिव नहीं हो पाएगा। हमें उन लोगों तक पहुंचना है जो डिसएडवांटेज ग्रुप्स है, कैसे पहुंचेंगे, उनके लिए अफोर्डेबल भी तो होना चाहिए। इसीलिए हर प्रकार की जो शिक्षा है हम अफोर्डेबल पहुँचाएं, और चैनल्स के द्वारा सबसे अफोर्डेबल है। अपने पास घर में नहीं है तो बगल में देख सकते हैं, कम्युनिटी सेंटर में जाके देख सकते हैं। तो इससे बेहतर अफोर्डेबल एजुकेशन तकनीकी का प्रयोग करके कहीं और नहीं हो सकती। 100 लोग 200 लोग मिल करके एक TV खरीदे, उनकी कम्युनिटी ने खरीद के दिया या सरकार ने खरीद के दिया,
उसमें आप चैनल्स को देख सकते हैं, उससे उच्च शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं। तो समय बदल गया है, अब जो इंक्लूसिविटी वाली बात है वहाँ तक हम लोग बेहतर ढंग से पहुँच रहे हैं और अफोर्डेबल एजुकेशन देने का प्रयास कर रहे हैं। सर, प्रश्न तो हमारे पास बहुत हैं पर समय के अभाव के कारण एक आखिरी प्रश्न हम आपसे जानना चाहेंगे, व्हाट आर द चैलेंजेस ऑफ दिस एनईपी? हमारी दृष्टि में कोई चुनौती नहीं है, केवल हम छोटी छोटी बातों को पकड़े। इनोवेशन में क्या करना है आपको? केवल कल्पना शक्ति प्रमोट करना है। डिजिटल एजुकेशन में आपको क्या करना है? स्वयं कोर्सेस की बात करनी है, चैनल्स देखना है। मल्टी डिसिप्लिन में आपको क्या करना है? एक और डिग्री पढ़ने के लिए प्रेरित करना है। आपको जो भी प्रॉब्लम्स हैं उन सब में कहाँ दिक्कत आ रही है? लगभग इनोवेशन की बात है, इंटरनेशनलाइजेशन की बात है, जहाँ हम जा सकते हैं जाएंगे। हमने अभी विदेशों में हिंदी को बढ़ाने के लिए काम शुरू कर दिया है, आसानी से इंटरनेशनलाइजेशन। आप जो कर सकते हैं वो करिए। मातृभाषा में पढ़ाने के लिए किससे पूछना है? क्या चैलेंज है? चैलेंज हम जो मस्तिष्क में जो परिवर्तन के प्रति जो थोड़ा सा रेजिस्टेंस होता है उसको हमें रोकना है। हम अपने आप को मेंटली प्रिपेयर कर लें कि हमें इस परिवर्तन की राह पर चलना है जो देश के लिए श्रेष्ठ है, हम सबके लिए श्रेष्ठ है, शिक्षकों के लिए श्रेष्ठ है, हमारे लर्नर्स के लिए श्रेष्ठ है। ऐसी शिक्षा विधि को आगे बढ़ाना है, इसलिए इसमें कहीं पर भी कोई रेजिस्टेंस की बात नहीं होनी चाहिए। हम लोग को मिलजुल करके इस व्यवस्था को आगे बढ़ाना है और कहीं पर भी कोई दिक्कत इस लगातार UGC दिशा निर्देश दे रही है, AICT समझा रही है। हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि जो मस्तिष्क के जो भी अवरोध है उनको खत्म करें, समाप्त करें। थैंक यू सर फॉर आंसरिंग इन ए वेरी सिंपल लैंग्वेज ऑन ऑल आवर क्वेरीज। प्रोफेसर पांडा। Thank you, Professor Parhar, madam. Friends, we are very sure that you must have been enlightened by this very reflective, very simple conversational presentation. We will continue to do this every day, 3 to 4 p.m. This was a very, very enlightening presentation insofar as I'm concerned, and I'm pretty sure you must have also been enriched by this. If there are any questions, some of the questions we have not been able to, important questions have been responded. We will continue responding to your questions in discussion forum every day. About 6-7 of our colleagues who have been joining will be joining to respond to your discussion forum. And I will insist that please do join in every day for this conferencing, chart-based conferencing, 3 to 4 p.m. On the fifth day, and we will open the test for you, discussion forum 30%, and the term end or the program end 70%. As you know, 50% achieving this score would be making you eligible to successfully complete this and get the digital certificate automatically from the SWAYAM platform. We'll be reaching you. So that process we will start after 17th, because once the 17th date is over, and some of you might also be doing it on 17th, and that day you would receive the digital certificate. So with this, we are coming to the conclusion of this program, and we will try to add more resources to these, some of the good case studies, best practices from time to time. If we get hold of, we'll be making you available. We will provide you YouTube links also. We are searching for some of the good practices which can be helpful for you. The pedagogy unit, the revised one, will be uploading today. And some more small capsules that we will do, 5 to 10 minutes video programs, we will try to add on. And some more resources will be coming up in your way. I will simply insist by saying, friends, this 9 to 14, you should engage, and even up to 17th, you could also engage with this program. And I wish that all of you complete successfully this program. And not only completion, but after completion, utilize these. And there is a question in the discussion forum on the utilization. How do you plan? How do you think that you would like to utilize these
for improving your teaching learning and the technology-enabled learning, skilling and employability. That is a discussion forum question that also we will interact with you. But we hope that after the end of this program, you would somehow take something forward ahead to improve the quality of teaching learning and the quality of your student experiences and the quality of your graduates. Thank you very much once again, friends.